बातचीत करने के लिए। बहरहाल देखना यह होगा कि कल जब यह त्योहार मनाया जाएगा तो किस तरह की और तस्वीरें सामने आती हैं। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप का मामला। एमपी में अब तक 24 बच्चों की मौत हुई। कफ सिरप का मालिक रंगनाथन गोविंदन गिरफ्तार हुआ। आरोपी रंगनाथन गोविंदन चेन्नई से पकड़ा गया है। मध्य प्रदेश पुलिस ने रंगनाथन को गिरफ्तार किया। 20,000 रुपए का इनाम रखा गया था। इस पर आपको बता दें कि चेन्नई से गिरफ्तारी हुई है। 20,000 रुपए का इनाम रखा गया था और ये लगातार फरार था। ये मामला जब से सामने आया है तब से इसकी तलाश की जा रही थी। 20,000 रुपए का इस पर इनाम भी रखा गया था और अब पुलिस का एक्शन भी इस पर सामने आया है। तो ये जो कफ सिरप का मालिक है इसकी गिरफ्तारी हुई है और एक तरह से आप ये समझिए कि जो 24 मासूमों की जान गई है उसमें ये एक बहुत बड़ा किरदार है जिसको पुलिस प्रशासन ने अब पकड़ लिया है। कफ सिरप का मालिक रंगनाथ गोविंदम जो कि भागा फिर रहा था जब से ये घटना हुई थी। रंगनाथन गोविंदन अपनी पत्नी के साथ भाग रहा था, ये भी दावा किया जा रहा है और अब फिलहाल पुलिस की पकड़ में है और पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आगे अब इस पूरे मामले में और क्या कुछ सामने आएगा, क्या कुछ खुलासा होगा, ये देखना बेहद महत्वपूर्ण है। लेकिन जिस तरह से ये पूरा मामला सामने आया, जिस तरह से बच्चों की जान गई और सवाल उठे, उसके बाद लगातार पुलिस प्रशासन की तरफ से खोजा जा रहा था, ढूंढा जा रहा था और अब आपको बता दें कि 20,000 का इनाम भी था। कफ सिरप का जो मालिक है रंगनाथन गोविंदन गिरफ्तार हुआ है। पूछताछ की जाएगी और मध्य प्रदेश एसआईटी ने आपको बता दें कि इस पूरे मामले में लगातार जांच की भी जो स्थिति है वो लगातार बढ़ाकर रखी थी और बच्चों की मौत का जो सिलसिला है वो लगातार बढ़ता रहा है। एसआईटी ने कंपनी से महत्वपूर्ण दस्तावेज, दवाओं के नमूने और प्रोडक्शन रिपोर्ट भी पेश किए हैं। और कुलभूषण सक्सेना हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए। कुलभूषण, ये जो पीआईएल पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के लिए तैयार है, इस पूरे मामले में क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है? मध्य प्रदेश से लगातार जो है दुखद खबर सामने आ रही है क्योंकि अब बच्चों की मौत का जो आंकड़ा है वो 24 पहुंच चुका है। दर्दनाक है कि ये पूरा बड़ा घटनाक्रम कहेंगे क्योंकि जहरीले कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश के 24 बच्चों ने दम तोड़ दिया है और अभी भी महाराष्ट्र के नागपुर मेडिकल और एम्स अस्पताल में 3 बच्चे जिंदगी और मौत की जंग लड़ते हुए नजर आ रहे हैं। जहरीले कफ सिरप कंपनी